Ready for tea. टीम के लिए तैयार। अच्छा जी, ग्रोनस जाने की तैयारी। Excellent हो work. चुका है। ग्रोनस रनिंग हो रही है भाई। 7 स्क्वाड पक्के होंगे। कोशिश करेंगे किल निकालने की। गन तो मिल गया है। ऊपर वाली साइड पे बंदे हैं। देखते हैं कोई किल मिलता है या हम किसी का किल बनते हैं। इधर तो कोई भी नहीं है। Watch out. Watch out. Help. हमारे टीममेट को पूरा किया था, हमने भी फिनिश ही किया। Watch out. इस पे रश करते हैं। दो Watch out. Awesome. हाँ जी, 1 वर्सेस 3 हो गया। Thank you. Watch out. लो जी, इधर 1 वर्सेस 4 हो चुका है। अभी इधर और भी एनिमी मौजूद है। Marked a location. कोई Marked a location. कोई मसले वाली बात I need नहीं। consumables. ये लो, एक हील है, आप लो। Thank you. एक इधर से भी आ रहा है। Watch out. Help. I'm recalling a teammate. Thanks. I'm out. Need ammo. टीममेट को प्रेफर करेंगे रिवाइव देते के लिए। पहले गलती हो गई थी, रिवाइव कंप्लीट करना था जो हो नहीं सका। Thank you. लेकिन अब हो चुका है। हमारे पास दरअसल एमओ नहीं है। वेट करेंगे एनिमी का।
I need consumables. ये तो हमारे पास भी है। पहले हील पूरी करने, उसके बाद अगेन फाइट की तरफ जाएंगे। आई थिंक ये ऊपर इधर कहीं पर नजर नहीं आ रहा। Watch out! इधर हमने एचएस फेंकी थी, हम वही डाल लेते ताकि हमारे पास कोई फायरिंग के लिए चीज़ तो होनी चाहिए। थोड़ा सा रोटेट करके जाते हैं ताकि हमें जैसे एक या बैन कुछ मिल जाए। एक गेम देखी थी। इधर एक और बंदा था जो डीपी चला रहा था। आई थिंक वो ग्रोनस की तरफ जा चुका है। चलो देखते हैं। फायर पे फायर हो रहा है। तो पीछे कार वाली साइड पे बंदे आ चुके हैं। Watch out! ओके जी, अब ये शहर के पीछे बंदा है और पीछे से गाड़ी भी आ रही है। गाड़ी आके रुक गई। Knockout. Watch out! Awesome. Help! हील मिलती तो थोड़ी फाइट अच्छी हो जाती। पीछे टीम में एनिमी आ चुका है, इधर देखते हैं। वन नॉकआउट। Watch out! इधर ही देखा था, किधर गया।
location. Oh shit. Oh no. Enemies ahead. एमओ नहीं थी ही एमओ लेने की वजह से बैड लक